दिल्ली में रात से हो रही लगातार भारी बारिश से जगह जगह सड़कों पर जल भराव देखने को मिल रहा है। जहां गाड़ियों के पहिए थमते नजर आए, वहीं आज रक्षाबंधन का पवित्र त्योहार भी है। वहीं लोगों को अपनी अपनी मंजिल पर पहुंचने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, आदित्य भारत पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि बारिश होने की वजह से जगह जगह पर जल भराव देखने को मिल रहा है, जिससे लोगों को काफ़ी परेशानियों का सबब देखना पड़ा। और आज रक्षाबंधन का त्योहार भी है, उसी वजह से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पहिए थमते हुए नज़र आ रहे हैं और लोग भी परेशान दिख रहे हैं।